नमस्कार, मैं हूं सौरभ द्विवेदी और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी लल्लन टॉप शो, जिसका इलेक्शन स्पेशल चल रहा है। वैसे इलेक्शन में क्या चल रहा है? एक तो झोली भर के फोन आते हैं, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, यही पता करने के लिए तो हम गांव-गांव, शहर-शहर भटक रहे हैं और नेताजी भी भटक रहे हैं, क्योंकि कांग्रेस हो या भाजपा, दोनों बागियों से हलकान हैं। अब आपको टीम की लोकेशंस बता देते हैं। मेरी टीम यानी कि टीम तूफान विंध्य के केंद्र रीवा से पहुंच गई है बुंदेलखंड के केंद्र सागर में। टीम हीरा पहुंची है मध्य प्रदेश के बालाघाट। टीम मोती है मध्य प्रदेश के ही अमरकंटक जिले में। टीम चेतक है झालावाड़ में, जबकि टीम सुल्तान है मध्य प्रदेश के रतलाम में। सियासत वोटरों को उनकी जाति, धर्म और आयु के हिसाब से अलग अलग कोष्ठकों में बांट देती है, लेकिन एक समय आता है जब वोटर को समझ में आता है कि ये सारी बातें फसाना है, अफसाना है, हकीकत से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, और तब उसका प्रत्याशी बन जाता है नोटा। सुनिए बालाघाट में हमारी टीम से इस नौजवान ने क्या कहा। तो आपने पॉलिटेक्निक की पढ़ाई की है, तो आपने उस पढ़ाई से संबंधित कोई काम क्यों नहीं किया? आपको रेस्टोरेंट में क्यों काम करना पड़ रहा है? सर रेस्टोरेंट में काम इसलिए करना पड़ रहा है सर, अब बालाघाट मतलब एक सर रोजगार के क्षेत्र में इतना पिछड़ा हुआ है कि मतलब कुछ कहा ही नहीं जा सकता सर इसके बारे में। अब जैसे कि आपने पूछा कि जैसे गौरीशंकर बिसेन जी हमारे मंत्री जी हैं, इतने सालों से कैबिनेट मंत्री, सर उन्होंने रोजगार के क्षेत्र में सर कुछ भी नहीं किया है। सर मेरा वोट तो इस बार जाएगा सर नोटा को, क्योंकि मैं खुद एक एज अ सर मेरी फैमिली जो है पिछले 25 सालों से सर बीजेपी से जुड़ी हुई है, और मैं खुद सर मतलब बीजेपी से जुड़ा हुआ हूँ और हमेशा वोट उसी को देता हूँ, और मैं मोदी का भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। लेकिन अभी की स्थिति में सर ऐसा हो चुका है कि सर मतलब हमको ये समझ में नहीं आ रहा है कि हम किस प्रत्याशी को वोट दें। लेकिन तस्वीर का एक दूसरा पहलू भी होता है। ये जरूरी तो नहीं कि हर जगह नाराज और नाउम्मीद वोटर ही नजर आएं। कई जगह ऐसे लोग भी मिलते हैं जो बताते हैं कि सरकार के बड़े बड़े फैसले कैसे उनकी जिंदगियों में छोटे लेकिन अहम बदलाव लेकर आते हैं। सुनिए शिवपुरी के वोटरों ने क्या कहा। लेटरिंग की व्यवस्था नहीं थी। अच्छा। उसने लेटरिंग बनवा के दी हमको। अच्छा। जाती थी हमारी माँ बहन इधर। बात करते उनकी बात समझाओ। तो हमको उसने लेटरिंग बनवा के दी। क्या घाटा हुआ हमको बताओ। हमारे पास कमरा नहीं थे रहने के लिए, उसने कमरा बनवा के दिए। किराए से रहते थे हम, तो उसने कमरा बनवा के दिए। क्या घाटा बन गया? चलो बताता हूँ। सरकारें विकास के काम करती हैं, दावा ये कि जनता की जिंदगी बेहतर हो, और उम्मीद ये कि जब चुनाव आए तो इन तमगों को दिखाकर शाबाशी और वोट हासिल कर सकें। ऐसा ही एक विकास का कार्य होता है अंडरपास बनवाना। लेकिन ग्वालियर के गांव रुद्रपुरा में यही अंडरपास गांव वालों के लिए मुसीबत की जड़ बन गया है। उसमें पानी 6-6 फुट पानी रहता 4 महीने, तो उसमें 10 फुट पानी हो जाता था, उसमें निकलना करना। ये रेलवे लाइन जो जा रही है, हाँ, उसमें सर्विस वालों के लिए, हर आदमी के, किसानों के लिए बहुत समस्या खराब थी। गाड़ियाँ बंद हो जाती, ये गाड़ियाँ तो निकल नहीं सकती थी उसमें। रात में रक्षाबंधन के दिन मेरी माँ की तबीयत खराब हो गई थी। मैंने 108 एम्बुलेंस को फ़ोन लगाया। एम्बुलेंस ऐसे आई गोले के मंदिर से मारायपुरा से हाईवे होते हुए जब यहाँ पे आई, जबकि 5 मिनट का रास्ता है ग्वालियर के लिए एम्बुलेंस के लिए, जबकि एम्बुलेंस 1 घंटे में पहुँची। इतना मतलब हालत ख़राब थी, पुल में इतना पानी था। टीम तूफान बघेलखंड के केंद्र रीवा पहुंची तो रीवा के दोस्तों ने बताया, भैया हमारे यहाँ की 2 चीजें बड़ी मशहूर हैं। एक तो सफेद बाग, जिसको राम जाने क्यों सब लोग शेर कहते हैं वहां पर, और दूसरा सुपारी के खिलौने। 3 ही परिवार हैं जो असल में एक ही परिवार से निकले हैं, जो सुपारी के खिलौने बनाते हैं। लेकिन कला लुप्तप्राय है, और लुप्तप्राय है ईमानदारी की मिसाल, क्योंकि इस परिवार का एक व्यक्ति बैंक में डायरेक्टर था। देखिए आज उनकी क्या स्थिति है। मेरा नाम दुर्गेश कुंदेर। दुर्गेश जी, आपका परिवार ये सुपारी के खिलौने बनाता है? जी हाँ। सुपारी कहाँ से आती है? सुपारी होलसेल मार्केट से अपन होलसेल मार्केट से आती है। तो कितनी पीढ़ियों से आप ये काम कर रहे हैं? 3री पीढ़ी है हम लोग। 3री पीढ़ी। आप अपने दादाजी के बारे में कुछ बता रहे थे कि वो बैंक के डायरेक्टर भी रहे, ये मुझे समझ में नहीं आया। पिताजी थे। पिताजी, दादाजी ने शुरुआत किया था इसको। दादाजी ने शुरुआत की। और ये इस घर के जो मालिक हैं, जो इनके पिताजी हैं, क्या नाम था उनका? दादाजी का नाम भगवान दीन कुंदेर था और पिताजी का नाम श्री राम सिया कुंदेर। श्री राम सिया कुंदेर जी वो बैंक के 6 साल डायरेक्टर रहे। किसने उनको डायरेक्टर बनाया था? असल में 68 में यहाँ पे इंदिरा गांधी जी का आगमन हुआ था। इंदिरा जी हाँ। थी जी। तो पिताजी ने उनको सुपारी का आइटम ले जाके गिफ्ट किया। नहीं, आप यहाँ जाइए जी। गिफ्ट किया, हाँ, यही रीवा के महाराजा के यहाँ जी। तो वो इसमें आपके पिताजी कहाँ हैं? माफ कीजिए बीच में रोक रहा हूँ। ये हैं? ये है
धोती कुर्ता पहने लग रहे हैं तो, हाँ, तो वेरी कुर्ता ही पहनते थे उस अच्छा। से। और वो इतनी ग्लैड हुई कि उन्होंने एज ए डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो कहाँ पे मुंबई में कहाँ रहते थे? मुंबई आते जाते थे कि वहीं रहते नहीं थे? आते जाते थे, जब मीटिंग्स वगैरह होती हैं, कॉल होती थी तो वो जाते थे। और खिलौनों का काम भी करते रहे? हाँ, अपने टाइम पे पूरा वर्क भी चलता था साथ में, ये भी आप लोगों ने उन्हीं से सीखा? उन्हीं से सीखा। एक आखिरी सवाल, हमको थोड़ा सा अचरज लगा कि पिताजी बैंक में डायरेक्टर और घर ऐसी स्थिति में है, आप भी मेहनत से काम कर रहे हैं। ये एक मिसाल है सर ईमानदारी की। ईमानदारी की मिसाल है कि उन्होंने सिर्फ अपना काम किया। खिलौने तब भी बनाते थे? तब भी बनाते थे और वही कमाई का हमारा जरिया था। क्या कोई दवाई चुनावी मुद्दा हो सकती है? दवाई का उपलब्ध होना नहीं, बल्कि ये कि वो नशे का सबसे बड़ा जरिया बन गई है। रीवा में यही सच सामने आया। लोगों ने बताया कि कोडीन की भरपूर मात्रा वाले कफ सिरप यहाँ नशे का सबसे बड़ा स्रोत है और सबसे बड़ी बीमारी भी। ये जो पूंजीपति अमीर हैं, नोट के दम पे राजनीति करते हैं। गरीब को दारू, ये दारू अभी बटेगा, पैसा 5 दिन के लिए दारू कोरेक्स बटेगा, इसके बाद कोरेक्स बटेगा बिल्कुल रीवा वो जो में। कफ सिरप है, हाँ भाई साहब, उसका खूब नशा होता है यहाँ। उसी का नशा होता है रीवा में। जो भी कहते हो, हैं माहौल। हमारे बिंद क्षेत्र के लड़के, देखिए भाई साहब, नाम अभी और चला है जी आगे आइए आगे। हाँ, एक नाम और चला है अभी हमारे रीवा जिला में, सिस्टम बोलते हैं। कोरेक्स, सिस्टम ये क्या होता है? ये कोरेक्स को सिस्टम नाम दिया है। सॉल्ट। किसी को समझ पास नहर है, वहाँ पानी नहीं है, कोरेक्स की शीशियाँ भरी हुई हैं, आप जाके देख सकते हैं। पूरे रीवा जिला में कोरेक्स का व्यापार है, यहाँ का प्रशासन लुल है। एक बूंद पानी नहीं है, लेकिन कोरेक्स निकालेंगे तो कम से कम एक बाल्टी एक बूंद करके मिल जाएगा आपको। यही हाल मची हुई है। वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद लौटेंगे तो लल्लन टॉप के चुनावी स्पेशल शो में आपको दिखाएंगे क्यों गुजरात की बसों को मध्य प्रदेश के झाबुआ में दाखिले से रोक रहा है प्रशासन। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है दी लल्लन टॉप शो में। मध्य प्रदेश का जिला झाबुआ गुजरात से लगा हुआ। इस साल बारिश अच्छी नहीं हुई, बारिश खराब तो पानी कम, पानी कम तो खेती खराब, जब आमदनी कम तो एक ही विकल्प पलायन। यहाँ के लोग गुजरात जा रहे हैं, लेकिन जिला प्रशासन की चिंता कुछ और है। चुनाव आने वाले हैं, वोटिंग परसेंटेज कम रहा तो ऊपर के लोगों को क्या जवाब देंगे, और उसका एक फौरी उपाय निकाल लिया गया है। देखिए हमारे रिपोर्टर विनय सुल्तान ने क्या पाया। गुजरात में कई कई जगह जाते हैं, कोई लोग अहमदाबाद जाते हैं, कोई वापी वरसाल तरफ जाते हैं, कोई वडोदरा जाते हैं, कहीं कहीं कंपनी में काम करके अपना पेट का गुजारा करते हैं। वहाँ यहाँ से खुद ही किराया भाड़ा करके जाना पड़ता है, वहाँ 1-2 दिन रुकना पड़ता है, एक दूसरे से जान पहचान करके काम ढूंढना पड़ता है, फिर हम लोगों को काम मिलता है, फिर हम लोग काम करते हैं वहाँ पे। अच्छा, तो आप पिछली बार भी गए थे यहाँ से? कितने साल हो गए आपको जाते हुए? वैसे हम कम से कम 8-9 साल से उधर ही काम कर रहे हैं। घर में ऐसा कोई ख़ास बात नहीं है, यहाँ हमारा कोई खेती बाड़ी भी ऐसी है, सूखी है, जो सुमासे में थोड़ा बहुत होता है, खाना लायक होता है, ज़्यादा नहीं होता है। अभी भी आप देख रहे हैं, क्योंकि हमारा गांव में पानी की बहुत दिक्कत है, अभी भी गेहूँ सना नहीं हो रहा है। सुमासे में जो मक्का वगैरह होता है, ज्वार वगैरह, वो खाने लायक होता है, ज़्यादा नहीं होता है। चौमासा मतलब खरीफ की फसल होता है, हम आपको बताते हैं। और ये इस गांव में पानी है नहीं, तो खरीफ की फसल अब फिलहाल कट चुकी है और रबी की फसल की बुआई वहाँ पे गुजरात में चल रही है। तो यहाँ से खूब खेत मजदूर जो हैं वहाँ पे गुजरात जा रहे हैं, महाराष्ट्र भी जा रहे हैं, गन्ना कटाई में भी जाते हैं लोग यहाँ से। हाँ, यहाँ से डेली 1000-2000 लोगों का माइग्रेशन होता है। सुबह से शाम तक लगभग 50-60 बसें आती है, और उसमें एक्चुअल में क्या है कि प्राइवेट बसें हैं जो RTO की सेटिंग से चल रही है, विदाउट टैक्स, विदाउट परमिट के। वो आज भी चल रही है। RTO अच्छी भली एंट्री ले रहे हैं, झाबुआ RTO, पिटोल RTO, और यहाँ से माइग्रेशन अभी चालू है। अभी वर्तमान में जो जिला प्रशासन ने सख्ती दिखाई, इसलिए जो बसें 6 बजे 7 बजे चलने वाली थी वो रात की 9 या 10 बजे के आसपास निकल रही है। कि गांव का एक जो मुखिया होता है, जो एक पढ़ा लिखा थोड़ा समझदार होता है, वो 100-200 मजदूरों को लेके जाता है। पर मजदूर के ऊपर उसको 20 या 30 रुपया जो ठेकेदार या जो भी जिनके यहाँ काम पे जाते हैं वो देता है। और दूसरा यहाँ परिवहन के लिए भी ठेके पे है कि जो प्राइवेट बसें चला रहे हैं उनके भी यहाँ गांव में एजेंट हैं,
वो भी पर सवारी पे 10-20 रुपया लेते हैं और यहाँ दिन भर सवारियों का कलेक्शन करते हैं और जब शाम को बसें आती है तो उसमें भेड़ बकरियों की तरह भर के वो परिवहन करवाते हैं। जी, इसमें पूरा परिवार माइग्रेट कर जाता है, छोटे बच्चों को भी 5-7 साल के बच्चों को भी साथ में ले जाते हैं। और दूसरा ये है कि वो बच्चों को, जो छोटे बच्चे जाते हैं उनके साथ में थोड़ा बच्चा बड़ा जाता है, वो उनके बच्चों की वहाँ केयर करता है और वो लोग वहाँ मजदूरी करते हैं। और बुजुर्ग यहाँ जो थोड़ी बहुत खेती बाड़ी है। अच्छा, कपल दोनों मजदूरी करते हैं और मर्द और दोनों। वर्तमान में एक मुख्य समस्या ये आ गई कि झाबुआ जिले में अल्प वर्षा हुई है, जो अभी चने और गेहूं की फसलें हो नहीं रही है, इसलिए इनको यहाँ काम भी नहीं है और फसलें नहीं होने की वजह से माइग्रेशन पे जा रहे हैं। गुस्सा सेहत के लिए बुरा है, लेकिन ये चुनाव का ही तो मौसम होता है जब वोटरों के गुस्से को जनप्रतिनिधि सर आंखों पर बिठाते हैं। छत्तीसगढ़ में प्रेरक शिक्षक बहुत नाराज हैं, केंद्र से भी और राज्य से भी। वजहों का पता लगाने की कोशिश की हमारे रिपोर्टर सौरभ त्रिपाठी ने। 2013 के घोषणा पत्र में हमें बखूबी लिया गया था कि आप लोगों को शिक्षा कर्मी बनाया जाएगा। इसी उम्मीद के साथ हमने बड़ा जोश खरोश के साथ समस्त विभागों को टैकल करते हुए जो आदेश आया शासन के द्वारा, बीजेपी गवर्नमेंट के द्वारा, उस काम को हमने बड़ा बखूबी निभाया। जो काम अपने से बन पड़ा वो तो किया ही, जो नहीं बना उसे अगल बगल शिक्षाविदों से जानकारी लेकर के हमने कार्य को संपन्न करा। प्रेरक का काम क्या है? प्रेरक का काम मूल रूप से है 14 वर्ष से ऊपर के लोगों को शिक्षा प्रदान करना, अक्षर ज्ञान और उन्हें स्वावलंबी बनाना। छत्तीसगढ़ में कितने प्रेरक हैं? छत्तीसगढ़ में 17,000 प्रेरक हैं, हर पंचायत में 2। और इनकी घोषणा पत्र में हम शिक्षाकर्मी का उम्मीद करके अच्छे से काम करते रहे। इसके बाद आज 2018 में मार्च में मौखिक तौर से हमें निकाल दिया गया, कोई आदेश नहीं। इसके बाद आज के घोषणा पत्र में इनके ये आया है कि हम आपको शिक्षाकर्मी में प्राथमिकता देंगे, कार्यरत प्रेरकों को, जबकि हम कार्यरत हैं ही नहीं। मार्च 2018 से हम कोई कार्यरत नहीं हैं। हम लोग तो पूरी तरह नर्वस हैं आपके इससे, सरकार से। और रहा सवाल जिस तरह से हम लोग को ये लॉलीपॉप दिए थे शुरू से, 2006 से हम लोग नियुक्त थे। 2006 के बाद 2009 में फिर दोबारा महिला प्रेरक को भी लाया गया। इससे हम लोग लगभग 17,000 समथिंग यहाँ छत्तीसगढ़ में हो गए। और ये आशा रखते थे हम लोग मोदी सरकार से। जब मोदी आए थे तो मोदी ने कहा था कि सभी को रेगुलर कर देंगे और सभी का मानदेय उचित उनका सम्मानजनक देंगे, लेकिन वो सम्मानजनक मानदेय क्या देंगे, आज तक हम लोग इंतजार करते रह गए। न हमको सम्मानजनक मानदेय मिला, बल्कि मानदेय तो छोड़िए, हमको सीधे बाहर कर दिया गया। ये शब्द ही तो हैं जिन्हें बरत कर हम आपसे संवाद करते हैं, लेकिन कई शब्द ऐसे हैं जो कमाल का सफर तय करते हैं। हमें अपने चुनावी सफर में एक शब्द के बारे में ऐसा ही दिलचस्प वाकया सुनने को मिला। इसे सुनिए और गुनिए कि कैसे भाषा बनती है, और देखते रहिए आपका फेवरेट चुनावी शो दी लल्लन टॉप शो। शुक्रिया। गिरमिटिया शब्द एक्चुअली क्या है, ये एग्रीमेंट का अपभ्रंश है। उस समय जब हमारा देश गुलाम था और अंग्रेज़ों का उपनिवेश साउथ अफ्रीका था, तो वहाँ कृषि कार्य के लिए, घरेलू कार्यों के लिए, कल कारखानों में मजदूरों के लिए भारत के दक्षिण भारत से, ख़ास तौर से उस समय जिसे मद्रास रेजिडेंसी कहते थे, और कलकत्ता से बहुत सारे लोग मजदूरी कराने के लिए साउथ अफ्रीका ले जाए गए। तो उनसे 1 साल का एग्रीमेंट लिखाया जाता था कि कम से कम आप 1 साल तक वहाँ काम करेंगे। उस एग्रीमेंट को हमारे जो मजदूर गए थे वो पढ़े लिखे नहीं थे। इसका जो उच्चारण है वो अब सामान्य लगने लगा, लेकिन उस समय जो टूटी फूटी हिंदी या दक्षिण भारतीय भाषाएं बोलते थे उनके लिए एग्रीमेंट कहना बहुत कठिन था, तो वो ग्रीमेंट बोलते थे। ग्रीमेंट तो कुछ लोग गिरमिट कहने लगे, गिरमिट से गिरमिटिया बना, तो अंग्रेज लोग भी उन्हें गिरमिटिया कह के बुलाते थे। शो खत्म करने से पहले एक जरूरी सूचना, लल्लन टॉप की चुनावी कवरेज फॉलो करने के 4 सिंपल स्टेप्स। स्टेप नंबर 1, दी लल्लन टॉप शो देखिए सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे तेज पर। स्टेप नंबर 2, लल्लन टॉप की एंड्रॉइड ऐप को गूगल प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप पर आपको चुनाव के सारे वीडियो और रफ्ते मिल जाएंगी। स्टेप नंबर 3, लल्लन टॉप के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी चुनावी वीडियो आपसे मिस ना हो। स्टेप नंबर 4, लल्लन टॉप के फेसबुक पेज को लाइक करिए। ज्यादातर वीडियो यहीं पर फेसबुक लाइव की शक्ल में अवतरित होते हैं और यहाँ से आपको टीम की लोकेशंस भी पता चलती रहेंगी।